इस वीडियो में हम टेक्नोलॉजी का अनबॉक्सिंग करेंगे, साथ में देखेंगे बॉक्स में क्या क्या कंटेंट्स हैं और देखेंगे इसमें क्या क्या फीचर्स हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस प्लास्टिक रैपर को हम यहाँ से कट कर देते हैं और इसको यहाँ से हटा देते हैं। और इसके बाद यहाँ पर एक सील लगा है, इसको भी कट कर देते हैं और बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स में हमें कुछ इस तरह का मोबाइल मिलता है। प्लास्टिक रैपर को हटा देते हैं और यहाँ से मोबाइल को बूट होने देते हैं। यहाँ पर टेनर का लोगो आया और यहाँ पर 3 GB एंड 32 GB वाला वेरिएंट है। इसको साइड में रखते हैं और देखते हैं बॉक्स में क्या क्या कंटेंट्स है। सबसे पहले हमें एक यूजर गाइड दिखाई देता है, इसको साइड में रखते हैं और यहाँ पर एक USB केबल दिखाई देता है और इसके बाद यहाँ पर एक पावर एडाप्टर जो कि आउटपुट 5 वोल्ट का है और इनपुट 2 वोल्ट का है। इसको भी साइड में रखते हैं और यहाँ पर एक सिम इजेक्टर पिन। तो सबसे पहले इसका सिम ट्रे बाहर निकाल के देखते हैं इसमें कौन सिम स्लॉट है। इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है। इसमें आप सिर्फ दो सिम लगा सकते हैं या एक सिम और एक मेमोरी। तो इसको लगा देते हैं और चलिए मोबाइल की फिजिकल ओवरव्यू के बारे में बात करते हैं जब तक मोबाइल बूट हो। नीचे में आपको डबल माइक मिलता है और यहाँ पर आपको USB चार्जिंग केबल और साइड में आपको नीचे की ओर वॉल्यूम डाउन एंड वॉल्यूम अप बटन और ऊपर में पावर बटन। और इसके बाद यहाँ पर सिम ट्रे, ऊपर में हेडफोन 3.5 mm जैक है और इसके बाद यहाँ पर मोबाइल को पहले सेटअप कर लेते हैं। चलिए बंद करो। मोबाइल को हमने स्क्रिप करके सेटअप कर लिया और देखते हैं इसमें कौन कौन से ऐप इंस्टॉलर है। तो इसमें आपको यहाँ पर 1 2 3 और चौथा 4 ऐप आपको इंस्टॉल कंपनी की ओर से दिया जा रहा है। और इसका कैमरा देखते हैं कैसा है इसका कैमरा की क्वालिटी। ये कैमरे की क्वालिटी की ओर ध्यान देते हैं। सबसे पहले पावर एडाप्टर का एक फोटो ले लीजिए। कैमरा बहुत ही बढ़िया है, जैसा कि आप यहाँ फोटो देख सकते हैं। पीछे आपको यहाँ पर 13+13 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा दिया जा रहा है और यहाँ पर डुअल फ्लैश LED और यहाँ पर फिंगरप्रिंट स्कैनर और साथ में आपको यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का जो कि फ्रंट कैमरा दिया जा रहा है और यहाँ पर आपको प्रॉक्सिमिटी सेंसर और यहाँ पर आपको LED फ्लैश जो कि दिया जा रहा है। चलिए इसका पोर्ट्रेट मोड में एक बुके इफेक्ट में यहाँ पर आप देख सकते हैं बुके इफेक्ट में हमने कुछ इस तरह का फोटो लिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं बुके इफेक्ट काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर सिर्फ इसी पर फोकस किया गया है। अब देखते हैं इसमें स्टोरेज कितना खाली दिया जा रहा है कंपनी की ओर से। तो पहले सेटिंग में जा रहे हैं और यहाँ पर स्टोरेज में गए और यहाँ पर 1.2 GB जो कि कंपनी भर के दे रही है और यहाँ पर मात्र हमको 2.8 GB खाली मिलना। और इसके बाद यहाँ पर
स्टोरेज में आप जा रहे हैं। स्टोरेज में आपको यहाँ पर 32 GB में 6.51 GB यूज है, तो इसको बैक रहने देते हैं। और हम इसमें आपको यहाँ पर जो कि एंड्रॉयड वर्जन अभी आप यहाँ पर 9 दिख रहे हैं, जो कि एक अपडेट आया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये अपडेट अगर हम कर लें तो हमारा सिस्टम ऑडियो में अपडेट हो जाएगा, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं एंड्रॉयड ऑडियो 8.1। तो इसको हम अपडेट कर मैंने लगा देते हैं। और इधर आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह का सेटिंग का आपको फंक्शन दिया गया। मोबाइल काफ़ी बढ़िया है, अच्छा है। पीछे आपको मेटल फिनिशिंग दिया जा रहा है और यहाँ पर आपको सेकेंडरी माइक भी दिया जा रहा है। तो अगर आप टेनर यूजर्स हैं तो आप इस चैनल पर जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल में हम टेनर के बारे में नए नए वीडियो बताते रहेंगे। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। मेरा यूट्यूब चैनल टेक्निकल बाजार को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़।